अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुआ करता हूँ आप जहाँ भी हो खैरियत से हो। नए आने वालों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। आज की हमारी पहली वीडियो यूट्यूब पर फ्रोस्टी रीमास्टर ने शेयर की है। इस वीडियो में एक खौफनाक किस्म की मखलूक को दिखाया गया है। अगर इस मखलूक को हम कोई बला कहें तो गलत ना होगा। ये वाक़या रशिया के एक मेन रोड पर पेश आया और ये एक कार की डिश कैम से रिकॉर्ड हुई है। जब सिग्नल रेड होता है तो ये कार अपनी रफ्तार कम करता है तो अचानक ज़मीन फट जाती है और उसके अंदर से एक जानवर नुमा बला निकलता है। जब इसकी रिकॉर्डिंग को स्लो करके देखा जाता है तो इसके पंख पैर भी वाज़े नज़र आते हैं। अब इस पर आप अपनी राय ज़रूर दीजिए, क्या वाकई में ये कोई बला है या कुछ और। इस बात का फैसला मैं आप पर छोड़ता हूँ। ये वीडियो YouTube चैनल SSD सज्जाद सलीम डायरी से ली गई है। सज्जाद सलीम 100 साल पुरानी एक पंपिंग स्टेशन को एक्सप्लोर करने आते हैं। यहाँ के मुतल्लिक लोगों का कहना है कि यहाँ आग के गोले उड़ते हुए नज़र आते हैं और यहाँ एक खौफनाक मखलूक को भी देखा गया है। इस बात का पता लगाने जब सज्जाद सलीम की टीम यहाँ इन्वेस्टिगेशन करने आती है तो उन्हें पहले अपने इर्द गिर्द आवाज़ें आती हैं। फिर सज्जाद सलीम उस मखलूक को उकसाने की कोशिश करता है तो वो मखलूक अपना आप इनको जाहिर कर देती है। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने बचाया है यार। जितना नॉर्मल समझ रहे थे ना, कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा। यही वो रूम है, यही रूम है, ठीक है ना। और दरख्त के ऊपर, दरख्त के ऊपर, दरख्त के ऊपर। अल्लाह खैर। सुन भाई, जानवर फिर भौंक रहे हैं। अल्लाह खैर। सुन भाई, साथ रहिएगा। ये देख रहे हैं, ये देख रहे हैं मेरे भाई, वो इधर ही हमें नजर नहीं आ रहे। ये क्या है? पहले तो सज्जाद सलीम के एक टीम मेंबर कामरान को वो मखलूक नजर आती है। ऊपर से देखा तूने? ऊपर जो देखा, यहाँ इधर, ये सामने, इसके ऊपर, वो छत के ऊपर जो शुरू में ये चीखा था देख के। ठीक हो? जी जी सर। हैं? जी जी बिल्कुल। लेकिन ये तो पहले ये कह रहे थे पूरी काली सी चीज थी। हाँ वही, ये भी लेकिन दादा इसका ऐसा लगता है कि आदम मुझ जला हुआ है, मतलब कुछ जला हुआ। खौफ के मारे इसको उस वक्त चेहरा ना देखा हो, इसने वजूद देख के ये डर गया था उस फिर वक्त। दूसरी मर्तबा इन तीनों को वो मखलूक दरख्त की एक शाख के करीब नजर आती है। फिर इसके बाद दूसरी जगह टैंक के पास एक और मखलूक जो किसी लड़की की तरह लग रही होती है वो नजर आती है। जब इतनी पैरानॉर्मल चीज़ें होने के बावजूद भी सज्जाद सलीम की टीम यहाँ से नहीं जाती तो वो मखलूक अपनी गरजदार आवाज़ में इनको यहाँ से जाने के लिए कहता है, जो रोंगटे खड़े कर देने वाली आवाज़ होती है। क्या ना? हाँ। इसके ऊपर ना ऐसे पाँव रख के ना। नहीं नहीं नहीं। ये वीडियो भी YouTube पर फ्रोस्टी रीमास्टर ने शेयर की है। ये वीडियो सिक्योरिटी कैमरे में रिकॉर्ड हुई है। इसमें आप एक शेडोवी फिगर को देख सकते हैं जो मेन रोड पर नज़र आती है। फिर वो बड़ी हैरानकुन रफ्तार से वहाँ से भाग जाती है। इस वीडियो के मुतालिक पैरानॉर्मल एक्सपर्ट का कहना है कि शायद ये जो वाक़या हो सकता है जो इस वीडियो में रिकॉर्ड हुई है। इस पर आपकी क्या राय है, ज़रूर दीजिए। ये वीडियो भी YouTube पर शेयर हुई है। इस वीडियो के बारे में वहाँ के मीडिया ने भी कुछ वीडियोस और तस्वीर शेयर की हैं और इसके आई विटनेस भी सामने आए हैं। उनका कहना है कि इस रोड पर किसी इवल एंटिटी को बहुत सारे लोगों ने देखा है। इसकी तस्दीक इस वीडियो ने कर दी।
जब ट्रक ड्राइवर माइक इस रोड से गुजर रहा था तो उन्हें वो मखलूक अचानक से दिखाई देती है, जिससे वो अपने ट्रक का कंट्रोल खो देता है और वो ट्रक उलट जाती है। खुशकिस्मती से उन्हें कोई जानी नुकसान नहीं पहुंचता, मगर वो मखलूक उसके डिश कैम में रिकॉर्ड हो जाती है। ये वीडियो भी कार की डिश कैम से रिकॉर्ड हुई है। जब एक जोड़ा अपने घर की तरफ जा रहे थे तो उनका गुजर एक कब्रिस्तान के करीब से होता है, तो उन्हें मेन रोड के बीच एक लड़की जो अजीब तरीके से खड़ी नज़र आती है वो कैमरे में रिकॉर्ड हो जाती है। इसमें कोई शक नहीं कि कब्रिस्तान इन मखलूक़ात की रहने की पसंदीदा जगह होती है, क्योंकि यहाँ हर तरफ खामोशी का राज होता है। और इसमें कोई शक नहीं कि ये लड़की कोई रूह, चुड़ैल या कुछ भी हो सकती है। इस पर आपकी क्या राय है, ज़रूर दीजिए। ये वीडियो फेसबुक पर एसवेन ऐप ने शेयर की है। ये वीडियो भी कार की डिश कैम से रिकॉर्ड हुई है। इसमें दो दोस्त कई सफ़र पे जा रहे थे तो उन्हें सड़क के बीचों बीच कोई बैठा हुआ नज़र आता है, तो वो अपनी कार को रिवर्स करते हैं और अपना रास्ता बदल देते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये सड़क के बीचों बीच बैठा हुआ शख्स कोई मेंटल पेशेंट है या कोई और मखलूक। वीडियो को अगर गौर से देखें तो इस शख्स की फेस एक्सप्रेशन ऐसे हैं जैसे कोई मुर्दा शख्स हो। अगर ये वाकई कोई मरा हुआ इंसान है तो वो रोड के बीचों बीच क्या कर रहा है, जो कि नामुमकिन बात है। ये फैसला भी मैं आप पर ही छोड़ देता हूँ। ये वीडियो YouTube चैनल मीडिया हॉरर पर शेयर हुई है। इसमें दो बाइक राइडर रात को एक सुनसान रोड से गुजर रहे होते हैं। तो उन्हें एक फिगर हवा में फ्लोट करती नजर आती है, जो बहुत ही खौफनाक मंजर होता है। इस पर उनके मुंह से आयतुल कुर्सी भी जारी होता है। अब ये तो कन्फर्म नहीं है कि ये वाकई में कोई रूह, चुड़ैल या जिन्नी हो सकती है, पर जो भी हो ये मंजर किसी का हार्ट अटैक कर देने के लिए काफ़ी है। ये वीडियो भी कार के डैश कैम से रिकॉर्ड हुई है। इस वीडियो में कार के ऊपर किसी शख्स को आप देख सकते हैं, जिसके वाइट ड्रेस और खुले बाल साफ नज़र आ रहे हैं। अगर उसके बैठने के अंदाज को आप गौर से देखें, जिस तरह ड्राइवर कार को तेज़ी से चला रहा है, किसी इंसान का इस तरह बैलेंस बनाना मुश्किल होता है। कार की छत पर बैठे उस मखलूक को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा। अब आप ही फैसला करें कि ये कोई इंसान है या कोई पैरानॉर्मल सीन। इसका जवाब ज़रूर दीजिए। आज की हमारी आखिरी वीडियो YouTube चैनल YT हॉरर ने शेयर की है। यह एक CCTV फुटेज है। इसमें एक लड़की का इनकाउंटर एक डार्क ब्लैक फिगर से होता है। जब लड़की कमरे से बाहर निकलती है तो एक डार्क ब्लैक फिगर उसे धक्का देते हुए बेड पर फेंक देती है और वो लड़की बेसुध होकर बेड पर पड़ी रहती है। इसमें कोई शक नहीं कि ये कोई पैरानॉर्मल सीन है, क्योंकि ये डार्क ब्लैक फिगर कोई इंसान तो नहीं हो सकता। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए। इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए स्क्रीन पर आ रही वीडियो को क्लिक करें। मिलते हैं फिर अगली वीडियो।